मेरी कमर में दिक्कत थी L5, L4, L3 इसमें, इस वजह से कमर में बहुत दर्द रहता था और पैरों में बिल्कुल कुछ दिन अगर चलिए था बेड रेस्ट पे हो गया था मैं, बिल्कुल पैरों में भी चलने की वो नहीं थे, ऐसा खड़ा भी नहीं हो जाता। इसलिए मैंने बहुत से डॉक्टर्स को दिखाया, इधर उत्तराखंड में देहरादून तक जाना हुआ मेरा। मुजफ्फरनगर में भी काफ़ी डॉक्टर है, एक सर्जन है बड़े, डॉक्टर मुकेश जैन, उनके यहाँ भी गया मैं, उन्होंने मना कर दिया, मतलब सर्जरी के बिना कुछ नहीं हो सकता। सर्जरी बहुत दवाई खाई मैंने, फिर आपका बताया मुझे डॉक्टर, आपने सुहेल भाई ने आपका एड्रेस दिया, सब दिया, आपके यहाँ विजिट हुई, उससे बहुत आराम मिला मुझे, बहुत फ़ायदा है पैरों को भी और वैसे भी। क्या क्या दिक्कत होती थी जब आप हमारे पास आए? पैरों में काफ़ी दिक्कत थी, कमर में बैठा नहीं जाता था ज़्यादा देर, बहुत कम बैठा जाता, लेटते हुए भी दिक्कत होती थी, उससे बहुत आराम है अभी। तो आपको सारे डॉक्टर ने सर्जरी के लिए बोला? जी, डॉक्टर ने सर्जरी के बोला, क्या कहते थे वो? यही कि इसका कोई इलाज नहीं है। जो डॉक्टर थे, सर्जन थे, मुकेश जैन नाम है उनका, मुजफ्फरनगर में बाहर भी जाते हैं, उन्हें दवाई भी देने से मना कर दिया था। उन्होंने तुम बता देना कब सर्जरी करनी है, इरादा बना के मशवरा करके बता देना, ऐसा सब बोला था। यानी आपको डॉक्टर्स ने क्लियर बोल दिया था जी कि आपको हम दवाई भी नहीं देंगे, जी जी आपकी सिर्फ सर्जरी होगी, इसके अलावा कोई सोल्यूशन नहीं है, जी है ना? जी। अब जैसा हमने आपका ट्रीटमेंट किया है, कितने दिन हमने किया होगा आपका ट्रीटमेंट? 5-6 दिन ट्रीटमेंट किया होगा आपने, हाँ, उससे बहुत आराम है, बहुत। ठीक है ना? जी। अब आपको इस तरह